India opens largest helicopter factory in new defense push. एक वक्त था जब टेक्नोलॉजी में रशिया, चाइना और अमेरिका जैसी कुव्वतें ही आगे थी और दुनिया भर में अपनी टेक्नोलॉजी एक्सपोर्ट करती थी, लेकिन आज टेक्नोलॉजी के मैदान में इंडिया बहुत आगे जा चुका है कि इन बड़ी कुव्वतों को भी हैरान कर दिया। India has now become ट्रिपल न्यूक्लियर स्ट्राइक कैपेबिलिटी आ गई है, यानी इंडिया न्यूक्लियर मिसाइल जमीन से, हवा से और अब समंदर से भी फायर कर सकता है। इस वक्त एज ऑफ नाउ अगर हम बात करें, जो महंगाई और जो मामलात इस मुल्क में हैं, हम एक एग्रो बेस्ड इकोनॉमी है, लेकिन हम अपनी एग्रीकल्चर और अपनी फूड नीड्स को भी पूरा नहीं कर पा रहे। हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। अब देखिए, जब हम उनको पूरा नहीं कर पा रहे तो हाउ डू यू एक्सपेक्ट समवन कि जिसका पेट भी भरा ना हो तो वो पहले टेक्नोलॉजी या कोई इस तरह की डिफेंस इक्विपमेंट्स की बात। इंडिया में एक नया ट्रेंड शुरू हुआ है कि इंडिया शुड बिकम आत्मनिर्भर, यानी सेल्फ रिलायंट इन डिफेंस। तो इंडिया में अभी एक बहुत बड़ी ड्रोन की एग्जीबिशन हुई। नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटका की अपनी यात्रा के दौरान मंडे को एक तुमकुर में HAL की फैक्ट्री का शुभारंभ किया था। 615 एकड़ में फैली ग्रीनफील्ड हेलीकॉप्टर फैक्ट्री भारत की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण सुविधा होगी और हो सकता है कि एशिया की भी सबसे बड़ी फैक्ट्री हो। शुरुआत में यह फैक्ट्री 30 हेलीकॉप्टर एक साल में उत्पादन करेगी और बाद में इसको 60 से लेकर 90 प्रति वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। शुरुआत में ये फैक्ट्री लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर का उत्पादन करेगी। LCH और इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर के निर्माण के साथ साथ आगे जाकर LCH, LUH, सिविल LEH, IMRH की मरम्मत जैसे कार्यों में भी इस कारखाने का विस्तार किया जा सकता है। इस फैक्ट्री में जो भी हेलीकॉप्टर बनेंगे इसे पूरी दुनिया में बाद में निर्यात भी किया जा सकता है। भारत धीरे धीरे मेड इन इंडिया हेलीकॉप्टर बनाने की तरफ अग्रसर है। यही देख के पाकिस्तानी मीडिया चौंक गई है। एक तरफ पाकिस्तान कंगाली की और इंडिया तरक्की पे तरक्की किया जा रहा है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अगर हम टेक्नोलॉजी की बात करें तो आज भी पाकिस्तान वहाँ पर ही है जहाँ पर 1947 में था, जबकि अगर इंडिया की बात करें तो बड़ी बड़ी कुव्वतों का मुकाबला इस वक्त इंडिया टेक्नोलॉजी में कर रहा है, मेड इन इंडिया को प्रमोट कर रहा है। क्या कहेंगे? देखिए जी, मैं यही तो कहना चाह रहा हूँ कि एक मोदी चाय बेचने वाला बंदा अपने मुल्क के साथ सिंसियर है, तो उसने 1947 वाले इंडिया को आज उसने 2050 वाला बना दिया हुआ है। So that is a problem. So if you want to be a real power, देखिए जब अमेरिका अगर जंग को जाएगा तो हम क्या दूसरों पे थोड़ी डिपेंडेंट है, हम हमारे हथियार खुद बनाते हैं। In fact, usually other countries also have our weapons. So we are not dependent on anybody किसी भी चीज के लिए, हथियार के लिए। We will make them all ourselves. That is the real military strength. टेक्नोलॉजी जो इंडिया डेवलप कर रहा है, इंडिजिनस टेक्नोलॉजी, खासतौर से इन हेलीकॉप्टर्स को लेकर, दे आर गोइंग टू, जो मिलिट्री पार्ट है, दे आर गोइंग टू बी डिजाइन फॉर ऑपरेशंस इन हिमालयस, तो माउंटेन वॉरफेयर के लिए तैयार किया जाएगा। लेकिन इंडिया के लिए गुड फॉर्च्यून ये है कि जिस टेरेन पे वो चाइना से लड़ेगा, वेरी सिमिलर टेरेन पर वो पाकिस्तान से लड़ेगा। तो बेसिकली दे डोंट हैव टू हैव टू काइंड्स ऑफ टेक्नोलॉजीज। ये नहीं कि अगर वो कहीं दूसरी जगह होता है, यहाँ पे डिजर्ट है, यहाँ पे माउंटेन्स है, तो माउंटेन्स के लिए जो हथियार तैयार कर रहे हैं वो डिजर्ट में शायद ना चले, वैसा सिचुएशन नहीं है। सो इट इज फॉर्चुनेट फॉर इंडिया कि यस, देयर आर टू फ्रंट्स और आर्मीज डिवाइड हो जाती है, रिसोर्सेज डिवाइड हो जाती है, लेकिन द टेक्नोलॉजी नीडेड टू फाइट पाकिस्तान ऑन द वेस्टर्न फ्रंटियर इज नॉट वेरी डिफरेंट। ये और बात है कि मतलब चाइना इज ऑल्सो एन इंडिजिनस मैन्युफैक्चरर। चाइना के भी जितने भी ज्यादा वेपन्स वगैरह हैं वो उसके हैं, उसी के बनाए हुए हैं, एयरफोर्स, नेवी वगैरह। इनफैक्ट मतलब इंडिया में ये बात बड़े जोश खरोश से कहते हैं, दे हैव नॉट बीन टेस्टेड, बैटल हार्डन नहीं है। लेकिन चाइना ने प्रॉक्सी वॉर्स बहुत लड़े हैं, वियतनाम के थ्रू, कोरियन वॉर में भी वो हिस्सा लिए अगेंस्ट द US. So they have experience, और खुद इंडिया से भी वो लड़े हुए हैं, so they have an experience of fighting against India also 62 में। So we can see, और ये जो नए इंडिया के भी जो नए वेपन्स हैं, मतलब इंडिया कारगिल में एक जंग लड़ी है, बट उसके बाद से ऐसा ऑल आउट मेजर वॉर नहीं लड़ी ना 70s के बाद से, जिससे सारी एयरफोर्स, लैंड फोर्सेस वगैरह पूरे वेपन्स जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चर्ड है, दे आर ऑल्सो नॉट रियली बैटल टेस्टेड। जी जी मैंने कहा ना लड़े तो अच्छा है, ना ही हो ऐसी कोई जगह। दैट इज द बेस्ट थिंग कि बैटल ना हो।
लेकिन मतलब दे आर प्रिपेयरिंग, दैट्स द होल पॉइंट कि ये सारा का सारा चाइना को लेकर प्रिपरेशन हो रहा है कि इंडिया इज विलिंग टू स्टैंड अप टू चाइना। और ये इससे देयर इज आल्सो दिस एडवांटेज ना, अगर इंडिया की मीडिया में इतना हाइप हो के ओके वी आर बिल्डिंग हेलीकॉप्टर्स टू फेस द चाइनीज थ्रेट, वी आर बिल्डिंग दिस टू फेस द चाइनीज थ्रेट, सो द वेस्ट में इससे थोड़ा खुशी भी होगी ना कि ओके इंडिया इज विद अस अगेंस्ट चाइना। अभी यहाँ पे बलून को लेकर काफी डिबेट्स हुए हैं कि चाइना के साथ किस तरह से रिलेशंस, और एंथनी ब्लिंकन ने उनकी विजिट को कैंसिल भी कर दिया है, कोई स्केड्यूल भी नहीं है कि कब जाएंगे। So you can say कि US-China relations today are not as good as they were 10 days ago. तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी अगर आप ग्लोबल जियोपॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट में भी देखें कि इंडियाज ग्रोइंग स्ट्रेंथ रियल और परसीव्ड, वेस्ट में इंडिया का स्टॉक बढ़ाएगा। और हमारे हुक्मरानों में क्या ऐसी सलाहियतें नहीं है? क्या किया है मोदी ने? देखिए जी, उसने बहुत तरक्की के काम किया कि उनकी करेंसी देखें हमारे से नीचे थी, उनका बिजनेस देखें, हर चीज़ देखें, दूसरे मुल्क भी उनको वेलकम कर रहे हैं, उनका लेन देन ठीक है, जिसको पंजाबी ज़बान में हम बोलते हैं कि जी इसका व्यवहार अच्छा है, और वो अपने मुल्क के लिए अच्छा कुछ कर रहा है, तो हमारे मुल्क के हुक्मरानों को क्या नहीं करना चाहिए? इनको भी करना चाहिए, मगर ये अपनी कुर्सी के लिए एक दूसरे की टांगें खींचते हैं, हमारे मुल्क के साथ सिंसियर नहीं है। मेरा पहला ख्याल नैट्स की तरफ गया। तो इंडिया की जो इनिशियल एयरफोर्स थी उसमें नैट नाम का एक जहाज था जो इंग्लैंड से खरीदा गया था, फिर इंडिया खुद उसको बनाने लगा, फिर वो उसका नाम अजीत है। तो खासतौर से 1971 की जंग में पाकिस्तान हैड सुपीरियर एयरफोर्स फाइटर्स। पाकिस्तान के पास हमेशा टेक्नोलॉजिकली हथियार एडवांस रहे इंडिया से, बिकॉज दे वर बाइंग और गेटिंग देम फ्रॉम द यूएस। स्टार फाइटर्स, सेबर फाइटर्स वगैरह थे, लेकिन द नैट्स परफॉर्म सो वेल कि उनको सेबर स्लेयर कहने लगे 71 के बाद। तो ये होममेड थे अजीत, उसको अजीत कहते हैं, अजीत HAL, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, पब्लिक सेक्टर ने मैन्युफैक्चर। लेकिन ये इंडिया 20, 25, 30 साल से फाइटर जेट्स बना रहा है, लेकिन अब भी दे आर बाइंग रफाल, अभी कुछ 70 रफाल खरीदे सम। तो व्हाट द पॉइंट आई एम मेकिंग इज कि एयरफोर्स के मामले में 30 इयर्स से मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। उसके बाद अभी तेजाज वगैरह भी बन गए हैं और उसको भी एक्सपोर्ट भी कर रहा है इंडिया। येट एट द कटिंग एज ऑफ फाइटर टेक्नोलॉजी इंडिया इज स्टिल बाइंग दैट। तो इंडिया शुड बी केयरफुल के सेकेंड रेट वेपन्स पे आत्मनिर्भर नहीं होना। You know, they are making second-rate fighters and then buying the cutting-edge fighters from outside. So, यानी the true आत्मनिर्भरता ये होगी कि आप तेजस, आप रफाल खरीदने से पहले आपके डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स से क्या ये तो उससे बेहतर है, हम ये यूज करेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।